हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर कॉल आने पर आवाज़ नहीं आ रहा है या साउंड वाली प्रॉब्लम आ रही है तो कैसे आप इसे सही करेंगे। तो इसके लिए मोबाइल की सेटिंग्स में जाना है, फिर थोड़ा नीचे आएंगे तो यहाँ पर साउंड एंड वाइब्रेशन वाली सेटिंग मिलेगी। तो साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर सबसे पहले साउंड मोड पे आपको क्लिक करना है। तो हम क्लिक करते हैं। यहाँ पर अगर वाइब्रेट या साइलेंट वाले ऑप्शन पे होगा तो आपको रिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अगर रिंग वाले ऑप्शन पे नहीं रहेगा तो आवाज़ नहीं आएगा, फ़ोन नहीं बजेगा। अगर आपके फ़ोन में ऐसा ऑप्शन नहीं रहेगा तो आप नोटिफिकेशन को नीचे करेंगे इस तरीके से, तो यहाँ पर आपको रिंग वाला ऑप्शन मिलेगा। देखिए इस तरीके से अगर रहेगा वाइब्रेट पे या फिर साइलेंट पे तो आप इसे रिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना। इस तरीके से हो जाएगा। इतना करने के बाद अब आपको वॉल्यूम पे आना है और यहाँ से चेक कर लेना है कि रिंगटोन का आवाज़ फुल है कि नहीं है। अगर फुल नहीं रहेगा तो यहाँ से फुल कर देना। देखिए सभी को हमने फुल कर दिया। सिंपली फुल करने के बाद नीचे आएंगे, यहाँ पर रिंगटोन का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर काफ़ी अच्छे रिंगटोन दिए रहते हैं, सिस्टम रिंगटोन। एक बार आप किसी दूसरे सिस्टम रिंगटोन को लगा कर देखना जिसमें आवाज़ ज़्यादा रहेगा। तो आप चेक करके लगा सकते हैं, जो भी आपको पसंद है उस पर क्लिक कर देना, लग जाएगा। देखिए जैसे कि ये लग चुका है। जो पसंद है उस पर क्लिक कर देना। बिल्कुल इसी तरीके से सिम 2 पे भी क्लिक करना है और जो रिंगटोन आप लगाना चाहते हैं वो यहाँ से लगा लेना। अलग अलग आप भी लगा सकते हैं, जैसे कि सिम 1 पे अलग रहे, सिम 2 पे अलग रहे। देखिए सिम 1 और सिम 2 पे हमने अलग अलग रिंगटोन लगा लिया। अब सिंपली आ जाना है बैक। अब अपने मोबाइल को एक बार स्विच ऑफ करके स्विच ऑन कर लेना है और फिर से एक बार वॉल्यूम को चेक कर लेना है। आवाज़ को इस तरह बढ़ाकर देख लेना है कि फुल है कि नहीं है। नहीं रहेगा तो फुल कर लेना। फिर गाइस जैसे आप इतना कर लेते हैं, अब जब भी कॉल आएगा तो हमारा फ़ोन रिंग करेगा, आवाज़ आएगा और हमें पता चल जाएगा। तो गाइस इस तरीके से कर सकते हैं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए। धन्यवाद।